Srimati Arundhati Ghosh, Chief Postmaster General, West Bengal Circle, Professor Samit Kumar Ray, Director, Satyendranath Bose National Center for Basic Sciences, distinguished guests, students, faculty and staff of S N Bose Center, ladies and gentlemen who are present in the audience and who are witnessing the program from a distance, it gives me great pleasure to invite you all on behalf of S N Bose Center and on my personal behalf to this function, which marks the beginning of the celebration of the 125th birth anniversary of the legendary scientist, Dr. Satyendranath Bose. I also take this opportunity to wish you all a very happy and prosperous new year. Professor Satyendranath Bose, well known in the entire scientific world for his path-breaking work in quantum statistics and his landmark publication entitled Planck's Law and the Light Quantum Hypothesis, has left an indelible mark in developing a scientific climate in the country. As a tribute to him and to perpetuate his rich legacy, Government of India established in 1986 Satyendranath Bose National Center for Basic Sciences in Kolkata. This institute today is a vibrant research and teaching center engaged in diverse areas of science and technology, including theoretical sciences, astrophysics and cosmology, fabrication of nano devices, ultra-fast and time-resolved spectroscopy, healthcare and medical diagnostics, and functional materials for energy and environment. As a homage to Professor Satyendranath Bose, this center will commemorate his 125th birth anniversary throughout this year by several scientific and public outreach programs. This year-long program is being inaugurated today on 1st January, being the birthday of Professor Satyendranath Bose, by the Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi ji. It is my proud privilege to welcome our beloved Prime Minister to inaugurate this function. आज एकाने उपस्थित सकल के पश्चिम बंगेर सब भाई बोनेदर समग्र देशवासी के इंग्रेजी नतून बछर उपलक्षे आमार शुभेच्छा जानाई नतून बछर सुरबा होक मंगलमय होक यही प्रार्थना करी आप सभी को नववर्ष 2018 की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैप्पी न्यू ईयर मंत्रिमंडल के मेरे सहयोगी डॉक्टर हर्षवर्धन जी श्री वाईएस चौधरी जी प्रोफेसर आशुतोष शर्मा सेक्रेटरी डीएसटी एस एन बोस नेशनल सेंटर के डॉक्टर एस बनर्जी प्रोफेसर समित रे सुश्री अरुंधति घोष चीफ पोस्टमास्टर जनरल वेस्ट बंगाल सर्किल कोलकाता वहां उपस्थित वैज्ञानिक और अन्य महानुभाव आज बहुत ही अच्छा अवसर है जब हम देश के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले देश के महान सपूत को याद कर रहे हैं ये देश के लिए अनवरत कार्य करने का खुद को खपा देने का जज्बा है जो हमें दिन समय पहर की चिंताओं से परे
इस तरह साथ लाता है। आचार्य सत्येंद्रनाथ बोस के 125वें जन्मोत्सव पर मैं आप सभी और विशेषकर वैज्ञानिक बंधुओं को बहुत बहुत बधाई देता हूं। फ्रेंड्स, आई हैड द प्लेजर ऑफ इंटरेक्टिंग विथ रिनाउंड साइंटिस्ट इन द बिगिनिंग ऑफ एवरी ईयर। आई एम ग्लैड दैट टूडे एन ऑस्पिशियस अपॉर्चुनिटी अलाउज मी टू शेयर सम थॉट्स विथ यू। टूडे वी ओपन अ ईयर लॉन्ग सेलिब्रेशन ऑफ द 125th ईयर ऑफ आचार्य सत्येंद्रनाथ बोस, हु वॉज बॉर्न ऑन दिस डे इन 1894। I have learnt a great deal about his accomplishments that were far ahead of his times and society. साथियों, देशबंधु चितरंजन दास जी ने अपने एक गीत काव्य में कहा था, बंगाल के जल और बंगाल की मिट्टी में एक चिरंतर सत्य निहित है। ये वो सत्य है जो बंगाल के लोगों को चिंतन मनन के उस स्तर पर ले जाता है जहां पहुंचना सामान्य मानवी के लिए मुश्किल होता है। ये वो सत्य है जिसकी वजह से बंगाल ने सदियों तक देश की धुरी बनकर देश को थामे रखा है। स्वतंत्रता आंदोलन की बात हो, साहित्य हो, विज्ञान हो, स्पोर्ट्स हो, हर क्षेत्र में बंगाल के जल और बंगाल की मिट्टी का प्रभाव, उसकी महक स्पष्ट नजर आता है। स्वामी रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, गुरुवर रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, बंकिम चंद्र शरद चंद्र, सत्यजीत रे, आप किसी भी फील्ड का नाम लीजिए, बंगाल का कोई न कोई सितारा वहां चमकता दिखेगा। भारत के लिए ये गर्व की बात है कि इस भूमि ने एक से बढ़कर एक वैज्ञानिक भी पूरी दुनिया को दिए। आचार्य एस एन बोस के अलावा जेसी बोस, मेघनाथ साहा, कितने ही अनगिनत नाम हैं जिन्होंने देश में आधुनिक विज्ञान की आधारशिला मजबूत की। बहुत कम संसाधन और बहुत ज्यादा संघर्ष के बीच उन्होंने अपने विचारों, आविष्कारों से लोगों की सेवा की। आज भी हम उनके कमिटमेंट और क्रिएटिविटी से बहुत कुछ सीख रहे हैं। फ्रेंड्स, वी हैव अ लॉट टू लर्न फ्रॉम द लाइफ एंड वर्क्स ऑफ आचार्य एस एन बोस। He was a self-taught scholar. He succeeded despite many constraints.
These include the lack of formal research education and little connectivity with the global scientific community. His path-breaking work in 1924 was due to his single-minded devotion to uncharted science. It laid the foundation of quantum statistics and a basis for modern atomic theory. Einstein biographer Abraham Pace regarded his work as one of the last four revolutionary papers on old quantum theory. The name of Satyendranath Bose has in immortal eyes in the history of science by concepts and terms like Bose statistics, Bose-Einstein condensation, and Higgs boson. The fundamental importance of his work may be gauged from the fact that several Nobel Prizes in physics have been awarded subsequently to researchers carrying forward his ideas to diverse physical applications. Professor Bose was a crusader for teaching of science in vernacular languages. He started the Bengali science magazine Gyan O Bigyan to promote understanding and love of science in our youth. It is vital that we promote science communication in a big way. Language should not be a barrier, but a facilitator in this task. Sathiyo, Bharat ka scientific research ecosystem hamesha bahut hi majboot raha hai. Hamare yahan na pratibha ki kami hai, na parishram ki, aur na hi prayojan ki. पिछले कुछ दशकों में भारत साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में और तेजी से उभरा है. आईटी सेक्टर हो, स्पेस टेक्नोलॉजी हो, मिसाइल टेक्नोलॉजी हो, भारत ने अपनी धाक पूरी दुनिया में जमाई है. हमारे वैज्ञानिक, हमारे टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट्स की ये उपलब्धियां पूरे देश के लिए गर्व का विषय है. जब इसरो के रॉकेट से एक बार में 100 से ज्यादा सैटेलाइट छोड़ी जाती हैं, तो पूरी दुनिया चकाचौंध होकर के उसे देखती है. उस वक्त हम सभी भारतीय अपना माथा ऊंचा करके अपने वैज्ञानिकों के इस पराक्रम से प्रफुल्लित होते हैं. साथियों, आप लैब में जो मेहनत करते हैं, अपना जीवन खपाते हैं, वो सिर्फ लैब में ही रह जाएं, तो ये देश के साथ, आपके साथ बहुत बड़ा अन्याय होगा. देश की वैज्ञानिक क्षमता बढ़ाने के लिए आपका परिश्रम तब और रंग लाएगा जब आप अपनी फंडामेंटल नॉलेज को आज के दौर के हिसाब से देश के सामान्य जन तक पहुंचा पाए. और इसलिए
आज बहुत आवश्यक है कि हमारे इनोवेशंस, हमारी रिसर्च का फाइनल आउटकम तय होना चाहिए। क्या आपके आविष्कारों से किसी गरीब की जिंदगी आसान हो रही है? मध्यम वर्ग के किसी व्यक्ति की मुश्किलें कम हो रही हैं? जब हमारे वैज्ञानिक प्रयोगों का आधार हमारी सामाजिक आर्थिक समस्याओं का समाधान होगा, तो आपको फाइनल आउटकम अपना लक्ष्य तय करने में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, बड़ी आसानी से हो पाएगा। मेरा विश्वास है कि हमारे देश के वैज्ञानिक अपनी आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग से देश को ऐसे क्रिएटिव टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन देते रहेंगे जिसका फायदा सामान्य मानविकी को होगा, जो उनकी जिंदगी को और आसान बनाएगा। मुझे बताया गया है कि अलग अलग वैज्ञानिक संस्थानों ने सोलर पावर, क्लीन एनर्जी, वाटर कंजर्वेशन, वेस्ट मैनेजमेंट जैसे विषयों को ध्यान में रखते हुए R&D प्रोजेक्ट शुरू किए हैं। इस तरह के प्रोजेक्ट्स और उनके नतीजे लैब में ही न रह जाएं, ये भी हमारी सामूहिक जिम्मेदारी है। डिस्टिंग्विश्ड साइंटिस्ट एंड स्टूडेंट्स, यू ऑल हैव स्टडीड एंड आर प्रोबेबली ऑल्सो एक्सपर्ट्स ऑफ क्वांटम मैकेनिक्स। I have not studied it, but I understand that there are many lessons that physics can teach us in day-to-day life. A classical particle cannot escape easily from inside a deep well, but a quantum particle can. For one reason or another, we have confined ourselves into isolation. We hardly collaborate and share our experiences with fellow scientists of other institutions and national laboratories. To reach our true potential and to take Indian science to its rightful glory, we should be like a quantum particle that escapes its confinement. This is even more important today as science becomes hugely multidisciplinary and requires concentrated efforts. I have been talking about the need of greater sharing of physical and research infrastructure, which is expensive and has an increasingly short lifetime. I am told that our science departments are now working on a multi-pronged approaches. I understand that a portal is being developed for sharing of scientific infrastructure that would allow transparent and efficient tagging and sharing of resources. A mechanism is being put up for strong collaborations between
academic and R&D institutions. City-based R&D clusters are being created to bring together all science and technology partners from academia to institutes to industries to startups. The success of these efforts will depend on our ability to bring all institutions and labs under this strategy. It requires wholehearted support from each of us. The mechanism should ensure that a scientist from the remotest corner of the country has seamless access to resources in, say, IIT Delhi or, say, CSIR lab in Dehradun. Our aim should be to ensure that the whole of our efforts and actions is always greater than the sum of the various parts. Sathyo, development, growth or transformation ke liye science or technology ek extraordinary engine ki tarah kaam karti hai. मैं आप लोगों से, देश के वैज्ञानिक समुदाय से फिर एक बार आग्रह करूंगा कि अपने इनोवेशन की दिशा हमारे सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस को ध्यान में रखते हुए तय करें. आपका इस जानकारी में है कि देश में लाखों लोग, विशेषकर मेरे आदिवासी भाई बहन में हजारों बच्चे सिकल सेल एनीमिया से ग्रसित है. इस पर दशकों से रिसर्च हो रही है, लेकिन क्या हम ठान सकते हैं इस बीमारी का कॉस्ट इफेक्टिव सिंपल सॉल्यूशन पूरी दुनिया को हम देंगे? क्या कुपोषण की चुनौती से निपटने के लिए और ज्यादा सस्ती और प्रोटीन रिच दालों की नई वैरायटी को बनाया जा सकता है? क्या सब्जियां और हमारे अनाज की क्वालिटी को और बेहतर किया जा सकता है? क्या नदियों की सफाई के लिए, नदियों के खरपतवार से मुक्ति दिलाने के लिए, नदियों को प्रदूषण से मुक्त करने के लिए नई टेक्नोलॉजीज पर काम और तेज किया जा सकता है? क्या मलेरिया, ट्यूबरक्लोसिस, जापानीज इंसेफ्लाइटिस जैसी बीमारियों की रोकथाम के लिए नई दवाइयां, नई वैक्सीन्स का विकास किया जा सकता है? क्या हम ऐसे क्षेत्रों का चयन कर सकते हैं जहां हमारे पारंपरिक ज्ञान और आधुनिक विज्ञान को एक क्रिएटिव तरीके से ब्लेंड किया जा सके? फ्रेंड्स, फॉर वेरियस रीजंस वी मिस द फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन. वी कैन नॉट मिस सिमिलर अपॉर्चुनिटीज टूडे. Upcoming sectors such as artificial intelligence, big data analytics, machine learning, cyber physical systems, genomics and electrical vehicles are new challenges that require your attention. Please ensure that as a country we keep pace with these emerging technologies and innovations the way
our scientific community tackles these challenges will determine our successes in smart, many factoring smart cities, industry 4.0, and the Internet of Things. Our scientific ecosystem must connect directly with innovators and entrepreneurs to cultivate, channelize, and empower them. Sathiyo, हमारे देश के पास डेमोग्राफिक डिविडेंड की जितनी ताकत है उससे दुनिया के किसी को भी ईर्ष्या हो सकती है और इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार स्टैंड अप इंडिया स्टार्टअप इंडिया स्किल डेवलपमेंट मिशन प्रधानमंत्री मुद्रा योजना ऐसे अनेक कार्यक्रम चला रही है इसी कड़ी में हम देश में 20 ऐसे संस्थानों के निर्माण का प्रयास कर रहे हैं जो दुनिया में अपनी धाक जमाए जिनकी पहचान वर्ल्ड क्लास के तौर पर हो इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस इस मिशन में शामिल होने के लिए सरकार हायर एजुकेशन से जुड़ी प्राइवेट और पब्लिक संस्थाओं को निमंत्रित कर रही है हमने नियमों में बदलाव किया है कानूनों में बदलाव किया है पब्लिक सेक्टर के जो संस्थान चयनित होंगे उन्हें एक तय समय में 1,000 करोड़ रुपयों की आर्थिक मदद भी दी जाएगी मेरा एस एन बोस नेशनल सेंटर फॉर बेसिक साइंस और ऐसे ही अन्य इंस्टीट्यूट से आग्रह है कि वो भी अपने संस्थान को टॉप रैंकिंग वाला संस्थान बनाने के लिए प्लान करें उस पर काम करें आज मेरा एक आग्रह आपसे ये भी है कि अपने संस्थानों में इस तरह का इकोसिस्टम बनाएं जिससे छात्र और नौजवान रिसर्च के लिए और मोटिवेट हो अगर हर वैज्ञानिक सिर्फ एक बच्चे की साइंस की पढ़ाई रिसर्च के प्रति उसका रुझान बढ़ाने के लिए अपना थोड़ा समय लगा देने लगे तो देश में लाखों छात्रों का भविष्य बन सकता है विज्ञान का रिसर्च का उज्जवल भविष्य तैयार हो सकता है आचार्य एस एन बोस के 125वीं जन्म वर्ष पर मैं समझता हूं ये हम सबकी सबसे बड़ी श्रद्धांजलि हो सकती है साथियों 2017 में हम सभी ने 125 करोड़ भारतीयों ने मिलकर एक संकल्प लिया है ये संकल्प है न्यू इंडिया का ये संकल्प है 2022 तक अपने देश को हमारे आंतरिक बुराइयों से मुक्त करने का यह संकल्प है उस भारत के निर्माण का जिसका सपना हमारे स्वतंत्र सेनानियों ने देखा था 2018 का ये वर्ष इस संकल्प के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है यही वो वर्ष है जब हमें अपनी सारी शक्ति
अपनी सारी ऊर्जा इस संकल्प की सिद्धि पर केंद्रित करनी चाहिए। देश के हर व्यक्ति, हर परिवार, हर संस्था, हर संगठन, हर विभाग, हर मंत्रालय को अपनी अपनी तरफ से योगदान देना चाहिए। जैसे किसी स्टेशन से ट्रेन चलती है तो वो 5-10 मिनट के बाद अपनी पूरी रफ्तार में आती है, वैसे ही 2018 का ये वर्ष हमें अपनी पूरी रफ्तार में लाने के लिए मैं महत्वपूर्ण वर्ष मानता हूं। देश के वैज्ञानिक और पूरा वैज्ञानिक समुदाय को भी साइंस और टेक्नोलॉजी से जुड़े हर व्यक्ति को अपने इनोवेशन और रिसर्च का फोकस न्यू इंडिया के निर्माण पर केंद्रित करना होगा। आपके इनोवेशंस देश के गरीब और मध्यम वर्ग को मजबूत करेंगे, देश को मजबूत करेंगे। आखिर आधार हो, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हो, सोशल हेल्थ कार्ड हो, योजनाओं की सैटेलाइट और ड्रोन से मॉनिटरिंग हो, ये सारी व्यवस्थाएं आप ही लोगों के द्वारा बनाई हुई है। ऐसा और क्या क्या किया जा सकता है? कैसे जॉब लेड इकोनॉमिक ग्रोथ में मदद की जा सकती है? इस बारे में वैज्ञानिक संस्थाएं बहुत योगदान कर सकती हैं। विशेषकर देश के ग्रामीण क्षेत्रों में उनकी आवश्यकता के हिसाब से नई टेक्नोलॉजी का निर्माण करने, नई टेक्नोलॉजी को गांव तक पहुंचाने में आपकी भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथियों, हाउसिंग, ड्रिंकिंग वाटर, पावर, रेलवेज, रिवर्स, रोड्स, एयरपोर्ट्स, इरिगेशन, कम्युनिकेशंस, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसे अनेक क्षेत्रों में नए नए इनोवेशंस आपका इंतजार कर रहे हैं। सरकार आपके साथ है, संसाधन आपके साथ है, सामर्थ्य आप में किसी से कम नहीं है। इसलिए सफलता को भी आप तक आना ही होगा। आप सफल होंगे तो देश सफल होगा, आपके संकल्प सिद्ध होंगे तो देश के संकल्प भी सिद्ध होके रहेंगे। फ्रेंड्स, इनोग्रेशन सर्वे पर्पज ऑनली इफ यू हैव अ फॉलो अ प्लान ऑफ एक्शन। आई एम हैप्पी टू लर्न दैट दिस वन हैज एक्साइटिंग एंड इंपॉर्टेंट फॉलो अप इवेंट्स लाइंड अप। आई एम टोल्ड दैट ओवर 100 आउटरीच लेक्चर्स in school and colleges are planned. Several national and international conferences and competitions on 125 solutions to scientifically challenging problems are also on the agenda. Brilliant ideas retain their relevance far beyond the time that they were mooted. Even today,
the work of Acharya Bose continues to inspire scientists. I wish you all the very best in your endeavor to succeed in the emerging frontiers of scientific research. I feel confident that through your tireless efforts, the nation will have an ever better and brighter future. I wish you all a very fulfilling and creative New Year. Namaste. On behalf of the S N Bose National Center for Basic Sciences, I have the pleasure of extending sincere thanks to the Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji for inaugurating this curtain raiser ceremony of the 125th birth anniversary of Professor Satyendranath Bose. Sir, we are extremely grateful for your address in this auspicious occasion, paying a tribute to a great son of India. I would also like to express my gratitude on behalf of the entire scientific community of the country for your inspiring and motivational speech on the New Year's Day, which shows your keen interest in science and technology. And on behalf of all of them, I pledge that we shall dedicate ourselves for the service of the society and the nation. Thank you, sir. Namaskar, and a very happy New Year.